क्या आपके शोल्डर में से कटक कटक की आवाज आती है? तो ये रील आपके लिए है, घबराने की जरूरत नहीं है। शोल्डर में से कटक कटक की आवाज आने के दो रीजन हो सकते हैं। पहला, शोल्डर जॉइंट में फ्लूइड होता है जिसमें बबल्स बनते हैं। जब वो बबल्स ब्रेक होते हैं तो हमारे शोल्डर जॉइंट में पेन होता है। और दूसरा, हमारी स्कैपुलर मसल जो होती है वो अगर वीक होती हैं और हमारी कैप्सूल जो होती है शोल्डर की वो टाइट होती है, तो हमारे शोल्डर जॉइंट का जब हम मूवमेंट करते हैं तो कटक कटक की आवाज महसूस होती है। इसके लिए हम एक सिंपल टेस्ट घर पर ही कर सकते हैं। हमें साइड लाइन में लेटना है, साइड करवट करके अपने हाथों को मिड पोजीशन में 90 डिग्री पे रखेंगे। अपने हाथ की पाम को होल्ड करेंगे, देन उसको इंटरनली रोटेट करेंगे। अगर हमारे रोटेट करते हुए हमारे पेन आता है या फिर हमारा मूवमेंट पूरा नहीं होता तो टेस्ट पॉजिटिव है। कटक कटक, नो पेन नो टेंशन। कटक कटक विथ पेन, इमीडिएट एक्शन।